الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا كفيناك المستهزئين وقال تعالى ورفعنا لك ذكرك قال النبي صلى الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم يوم القيامة ولا فخر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد إرادة تو یہی تھا کہ ذو القعدہ میں اور ذو الحج میں حج کا ذکر ہو اور قربانی کا ذکر ہو لیکن ہمیں آج اس مختصر وقت میں اپنی گفتگو کا رخ تبدیل کرنا ضروری ہو گیا ہے۔ اس ہفتے میں ایک ایسی خبر سننے کو ملی ہے کہ ہمارا ہمسایہ ملک ہندوستان، اس کا وزیر اعظم کی پارٹی نے اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے اور اپنی مذموم مقبولیت کو بڑھانے کے لیے ایسی جسارت کی ہے، ایسی جرت کی ہے کہ پوری دنیا کے مسلمانوں کا دل زخمی کر دیا ہے، مسلمانوں کے قلوب کو چھلنی چھلنی کر دیا ہے۔ مسلمان ہو اور اس کو اپنے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت نہ ہو، یہ ویسے ہمارا دشمن ہے اور متعصب ہندو ہے مودی، اور اس کو جب موقع ملتا ہے یہ مسلمانوں پہ ظلم دہا دیتا ہے۔ کشمیر میں دیکھ لیں اس نے کیا کیا، اور یہ وہ شخص ہے کہ جس کی بدبختی کا یقین ازہر من الشمس ہے، اور اس کے محتاط لوگوں نے، ایک مرد اور ایک عورت نے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں گستاخی کی ہے۔ اور آپ کو پتہ ہونا چاہیے، باخبر ہونا چاہیے، بلکہ ہمارے علماء نے یہ فرمایا کہ جب ناموس رسالت کا مسئلہ آ جائے، ختم نبوت کا مسئلہ آ جائے، اسلام کی عزت کا مسئلہ آ جائے، پھر خانقاہوں سے نکلنا ضروری ہے، پھر گھروں سے نکلنا ضروری ہے، پھر سارے کاروبار کو چھوڑنا ضروری ہے، اس لیے کہ کاروبار سے زیادہ، دنیا کے منافع سے زیادہ، حتیٰ کہ ماں باپ سے بھی بڑھ کر، حتیٰ کہ اولاد سے بھی بڑھ کر، دوست احباب سے بھی بڑھ کر، دنیا کی ہر چیز سے بڑھ کر، جب تک آپ اس کا دل سے اظہار نہیں کریں گے کہ میں محمد کا غلام ہوں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس وقت تک آپ کا ایمان کامل نہیں ہو سکتا۔ ویسے میں آپ کو یہ بتا دینا چاہتا ہوں، یہ کافر قرآن کے نسخے جلاتے ہیں، وقتاً فوقتاً ہمارے نبی کی گستاخی کرتے ہیں، لیکن ان کو یہ معلوم نہیں ہے کہ حق دبانے سے دبتا نہیں ہے بلکہ اور ابھرتا ہے، اللہ تعالیٰ حق کو اور ابھار دیتا ہے اور غالب کر دیتا ہے۔ اور اس وقت جو ایک مایوسی کی کیفیت چل رہی تھی وہ بھی الحمدللہ ختم ہو گئی ہے۔ یہ جو عرب لوگ ہیں، یہ جب تک غفلت میں رہتے ہیں رہتے ہیں، جب تک سوئے رہتے ہیں تو سوئے رہتے ہیں،
जब तक तवज्जो नहीं करते तो नहीं करते, लेकिन जब ये दीन के लिए खड़े होते हैं या आवाज बुलंद करते हैं, फिर इनकी आवाज अव्वल नंबर पर होती है और पूरी दुनिया की आवाज दूसरे नंबर पर होती है। अल्हम्दुलिल्लाह, हिंदुस्तान की इस नापाक जसारत पर जो कतर ने, मुत्तहिदा अरब अमारात ने, सऊदी अरब ने और ममालिक इस्लामिया ने, खुसूसन अरबी ममालिक ने जो आवाज उठाई है वो काबिले सताइश है, वो काबिले मदा है। हिंदुस्तान की मसनूआत किस कदर वहां पर फरोख्त होती हैं, हिंदुस्तान ने अपना असर रसूख कैसे वहां पर जमाया हुआ है, हिंदुस्तान ने अपनी मईशत को अरब के जरिए कैसे मजबूत किया हुआ है। इन्होंने बड़ी मेहनत करके पाकिस्तानी मसनूआत को पीछे धकेल दिया और अपनी मसनूआत को आगे बढ़ाकर, अरब से ताल्लुकात बढ़ाकर हर अरबी मुल्क में अपनी मसनूआत को मकबूलियत दिलवाई है। हत्ता के मुझे वहां पकाला में पाकिस्तान का बना हुआ छिलका नजर नहीं आया था, लेकिन हिंदुस्तान का तैयार शुदा छिलका वो मौजूद था। मैं सोचने लगा पाकिस्तान इतना कमजोर है कि इसका बना हुआ छिलका भी पूरी दुकान में मुझे नजर नहीं आ रहा। इन्होंने अपनी मईशत को इस तरह मजबूत किया है। हमारे लोग सियासी फसाद से निकलें, झगड़ों से निकलें, मुल्क के लिए खैर खां हो तो काम बने ना, इनको अपने मकासिद में मजा आता है, लड़ाइयों में मजा आता है, लेकिन असल मईशत को मजबूत किया इन्होंने जगह जगह। अल मसनूफ़ इल हिंद हिंदुस्तान का बना हुआ है, हिंदुस्तान का बना हुआ है। लेकिन मैं अरब को इस मौके पर सलाम करता हूँ और मुझे करना चाहिए, इसलिए कि आपने देख लिया कि उन्होंने कैसे एहतजाज किया। पूरी दुकान में जहां जहां हिंदुस्तानी मसनूआत थी उन सब पर काटा लगा दिया और उन्होंने ये कहा कि हिंदुस्तान की बनी हुई कोई चीज ना हम रखेंगे ना हम फरोख्त करेंगे। और वहां के लोगों ने ऐलान किया हिंदुस्तान की मसनूआत का हम बैकाट करते हैं। एक शराबी अख्तर शीरानी का वाकया शायर गुजरा है कि लाहौर के एक होटल में मौजूद था, नशे में धुत था। उस वक्त कम्युनिस्ट लोग वहां को जमा थे, उन्होंने कहा यह मौका है कि अख्तर शीरानी की जबान फिसले और खुद इसकी जबान से हुजूर की गुस्ताखी करवाएं। अला याजु बिल्ला, कहने लगे बताओ कि फलां शायर कैसा है। वो अपने आप को बहुत बड़ा शायर समझता था और जब आदमी शराब में हो, नशे में हो, फिर वैसी जरा दिमाग अजीब सा हो जाता है, क्या कि मुझसे बड़ा तो कोई है ही नहीं, शराब की ना हुसत है। कहा हाँ ठीक है, बस मुनासिब है। और के बारे में पूछा, अभी मशक कर रहा है, किसी और के बारे में पूछा, उसको सीखने दो। यानी किसी को अपने बराबर समझने के लिए वो तैयार नहीं हुआ। उन्होंने कहा ये मौका बेहतरीन है कि हम इस वक्त इससे पूछें कि मोहम्मद मुस्तफा के बारे में तू क्या कहता है, क्योंकि नशे में क्या था, धुत था वो। जब उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नामी लिया, कहने लगे बताओ कि मोहम्मद के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो जो बोतल पड़ी थी ना वो उठा के देह मारी और कहने लगे एक शर्म नहीं आती तुम्हें कि एक गुनाहगार मुसलमान का आखिरी सहारा भी छीनना चाहते है। क्या हमारी नमाजें हमें छुड़ाएंगे? आपको अपनी नमाज पे फखर है, ज़कात पे फखर है, आपको अपने हज उमरे पे कोई फखर है, कोई मान है? अगर मान है तो मोहम्मद मुस्तफा की सिफारिश पे मान है। मेरा आपका आखिरी सहारा सरदार मदीना हजरत मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुस्तफा सल्लल्लाहु, अगर मेरे रब ने कबूल कर ली, नमाजें इबादत टूटी फूटी कबूल कर ली, तो शायद अल्लाह यही कह के कबूल ना कर ले क्या, जैसे पढ़ी है तू मेरे हबीब का उम्मती। मेरा तो दिल ये चाहता है आखिर तूने जैसे हज किया, जैसे तूने उमरा किया, जैसे तूने जिंदगी गुजारी, आखिर कलमा तो तूने मेरे नबी का पढ़ा सल्लल्लाहु, क्या मालूम कि यही कह के अल्लाह हमें छोड़ दे। और हुजूर का वो दस्ते मुबारक के हजरत अनस फरमाते हैं रजी अल्लाह तआला अन्हु, मैंने 10 साल हुजूर की खिदमत की है, हुजूर के हाथों से ज्यादा मैंने किसी रेशम को आज तक नहीं छुआ, कोई रेशम हुजूर के हाथों का मुकाबला नहीं कर सकता सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। पसीना ऐसा आला कि दुनिया भर की खुशबुएं इकट्ठी कर लो, हुजूर के पसीने की खुशबू का मुकाबला नहीं कर सकते सल्लल्लाहु। आखिरी सहारा छीनना चाहते हो
और फिर होटल से वापस आया और अपने घर में आया, रोता रहा कि अल्लाह लोगों को क्या हो गया है। ठीक है, हम शराब पीते हैं, हम गुनाहगार हैं, कुछ भी है, लेकिन ये लोग आखिरी सहारा भी मुझसे छीनना चाहते हैं। मेरे भाइयों याद रखो, हुजूर के नामूस पर कभी नरमी सवाल ही पैदा नहीं होता। इसलिए हिंदुस्तान हो या फ्रांस हो या अमेरिका हो या बर्तानिया हो या डेनमार्क हो, दुनिया का कोई मुल्क हो, अगर वो हुजूर के नामूस के बारे में कोई लबकुशाई करेगा तो इंशाल्लाह मुसलमान बेदार होंगे, मुसलमान मैदान में आएंगे। इनकी कमर तोड़ने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या है, इनकी मसनुआत का क्या किया जाए, बॉयकॉट किया जाए। अभी ये घुटने टेकने पे मजबूर हो रहे हैं, हिंदुस्तान की चीखें निकल रही हैं, अभी पूरे अरब ने इनकी मसनुआत को फेंक मारा है, अभी ये सफाइयां पेश कर रहे हैं, लग गए हैं कि हमारी बात का मतलब ये है। इनको कोई पता नहीं है कि अल्लाह ने कुरान में क्या वादा किया है हमारे नबी से सल्लल्लाहु। 12 नंबर 14 सूरतुल हिज्र आखिरी रुकू, अल्लाह ने फरमाया इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, ए मेरे नबी जितने लोग तेरे मुखालिफ हैं, तेरा मजाक उड़ाते हैं, अल्लाह कहता है हम आपसे वादा करते हैं क्या, जितने लोग आपका मजाक उड़ाएंगे मैं अल्लाह आपकी तरफ से काफी हो जाऊंगा। हमारे बूढ़े भी हुजूर से मोहब्बत करते हैं, हमारे जवान भी हुजूर से मोहब्बत करते हैं, हमारे बच्चे भी हुजूर से मोहब्बत करते हैं सल्लल्लाहु। इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, बेशक हम आपकी किफायत करेंगे ठट्ठा करने वालों से। और ये जो गुस्ताखियां करते हैं, ये कोई वजीर आजम हो, उसका कोई सेक्रेटरी हो, ये जो गुस्ताखियां करते हैं काफिर, क्या ये इसलिए से करते होंगे हुजूर का जिक्र, हुजूर का मकाम, हुजूर की इज्जत दब जाए, हम उसको पस्त कर दें? आओ आपको बताएं, पूरी दुनिया मिलकर हमारे हुजूर की इज्जत को नीचा नहीं कर सकती। क्यों? इसलिए कि सूरह अलम नशरह में अल्लाह ने कुरान में कह दिया वराफ़ना लक ज़िक्रक, ए नबी हमने आपके लिए आपके जिक्र को बुलंद कर दिया है। जिसका जिक्र किसने बुलंद किया? अल्लाह ने, उसके जिक्र को कोई पस्त कर सकता है? वो पस्त हो जाएगा, मिट जाएगा, मलिया मेट हो जाएगा, फना हो जाएगा, जो हुजूर के जिक्र को दबाएगा। हुजूर का जिक्र हमेशा बुलंद रहेगा। वराफ़ना लक ज़िक्रक, और वो हस्ती है, मैं तो जब ये आयत पढ़ता हूं तो झूम जाता हूं, क्या, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बेशक अल्लाह भी फरिश्ते भी हुजूर पर दुरूद भेज, या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लमु तस्लीमा, ए ईमान वालों तुम भी दुरूद भेजो नबी पर और सलाम भेजो, खूब सलाम भेजना। ये हुजूर की मोहब्बत के लिए कह रहा हूं, बिदअत से बचना। तरीका वो है, हम अपनी नमाज में दुरूद भी पढ़ते हैं, सलाम भी पढ़ते हैं। क्या कहते हैं भला नमाज में? अस्सलामु अलैका अय्युहन, दुरूद कैसे पढ़ते हैं? अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद, दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं। हमारी हर नमाज में दुरूद और सलाम मौजूद है, और सबसे अफजल दुरूद दुरूद इब्राहिमी है। इसलिए उम्मत आप पर दुरूद पढ़ रही है, अल्लाह का हुक्म मान रही है, आपकी शान तो वैसे बुलंद है। ऐ काफिरों कुफ्र छोड़ दो, ऐ गुस्ताखों गुस्ताखी छोड़ दो, अगर तुमने जन्नत में जाना है, अगर तुमने ईमान को कबूल करना है, आओ बताएं तुम्हें क्या इस पूरे जहान के लिए अल्लाह ने किस शख्सियत को रहमत बनाकर भेजा? अल्लाह ने फरमाया वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, हमने आपको तमाम जहान वालों के लिए सरापा रहमत बनाकर भेजा। हुजूर तो रहमत है, तुम मुखालफत कर रहे हो, तुम मुखालफत ना करो, तुम जिद में ना आओ। एक यहूदी था, उसकी किस्मत कितनी अच्छी थी, आलिम था बहुत जबरदस्त, अब्दुल्ला बिन सलाम। उन्होंने कहा मैं भी देखूं आखिरी पैगंबर मक्के से हिजरत करके, मुसलमान कहते हैं हमारा नबी आया, आखिरी नबी आया, मैं भी जियारत करूं, देखूं तो सही। जब देखा, नजर डाली हुजूर के चेहरे अनवर पर, कहने लगा हाजल वजहो लैसा बिवजह कज़्ज़ाबिन, ये चेहरा किसी झूठे का चेहरा नहीं हो सकता, ये चेहरा मुबारक चेहरा सच्चे का चेहरा है। वो ईमान कबूल कर गए। अल्लाह हम सबको हुजूर की इत्तेबा नसीब फरमाए, सुन्नतों पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।